असलमकुम नाजरीन मैं सदा जायरा आबेदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में ये एक पुराना पुराने वक्त का वाक़ है मेरी लाइफ का ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है अब पता नहीं आपको लगे कि ना लगे मुझे बाकी जब मैं याद करती हूँ तो मुझे अच्छा लगता है तो ये उन दिनों की बात है आप पचहत्तर और अठहत्तर के दरमियान रख लीजिए इसे ट्यूशन सेंटर मेरा आगा ट्यूशन सेंटर का आगाज हो चुका था और घर में बच्चियाँ बच्चे पर छोटे बच्चे बच्चियाँ तो मैं बड़ी भी ले लेती थी लेकिन बच्चे छोटे लेती थी बस पाँचवीं क्लास तक के उससे आगे नहीं लेती थी क्योंकि शरारती होते हैं लड़के और इतने छोटे बच्चे काबू आ जाते हैं तो ये सिस्टम था ऐसे में एक दिन सॉरी एक लड़की मेरे पास आई अपनी माँ के साथ दरवाजे पे दस्तक हुई मैं गई तो उसने कहा कि मुझे बज़्जो से मिलना है मैंने कहा जी मैं बज्जो हूँ बताइए तो फिर मैं उसे ले के अंदर अगली माँ बेटी को बिठाया उसने कहा कि माँ ने कहा इसकी पूरी बात सुन लीजिए मैंने कहा अच्छा तो सुनाओ कहने लगी कि हमारे यहाँ पढ़ने का रवाज पढ़ने पढ़ाने का रवाज नहीं है और लड़कों को तो चार पांच क्लास पढ़ा देते हैं कि वो हिसाब किताब कर सकें लेकिन लड़कियों को बिल्कुल भी पढ़ाने का रवाज नहीं है मेरी अम्मी ने अपनी ज़ोरा ज़ोरी मुझको पाँचवीं क्लास पढ़ा दी लेकिन उसके बाद मेरे वालिद ने कहा कि अगर ये घर से निकलेगी स्कूल जाएगी तो मैं इसे मार डालूँगा ज़ाहिर इतनी बड़ी धमकी उन्होंने इसीलिए दी कि लड़की जाने का सोचे नहीं और मैं ज़रा सा मैं बीच में बात कर रही हूँ अपनी मैं इसलिए यहाँ पे बना रही हूँ ये वीडियो क्योंकि मैं बाहर वॉक पर निकली हुई हूँ खूब बादल घिरे हुए हैं आसमान पे और मेरे सामने यहाँ का स्कूल है तो मुझे स्कूल पर तो मेरा बनाने का इरादा नहीं था वीडियो लेकिन स्कूल देख के मुझे वो वक्त याद आ गया जबकि वो लड़की मेरे पास आई थी जी तो मैं बात कर रही थी कि उसने कहा कि मेरे वालिद पसंद नहीं करते हैं और मैं अपने वालिद से छुप के आऊँगी आपके पास जब वो दुकान पे गए हुए होते हैं और अम्मी मुझे लेकर आएंगी और आप बस इतनी मेहरबानी कीजिएगा मेरा घर बहुत दूर नहीं है आप खड़ी हो जाइएगा मुझे देखते रहिएगा मैं अपने घर चली जाया करूँगी मैंने कहा ठीक है इल्म की राहों में किसी के काम आना मेरे लिए शादत का बायस है मैंने अपने दिल में सोचा लड़की मेरे मैंने कहा लड़की से कि मैं तुम्हारा टेस्ट लूँगी और देखूंगी कि तुम तुम्हारा स्टैंडर्ड क्या है कितना मैं तुम्हें आगे ले चल सकती हूँ तो फिर मैंने उसका टेस्ट लिया मुझे अच्छा लगा और मैंने महसूस किया कि वो नाइन्थ क्लास का प्राइवेट इम्तहान दे सकती है आर्ट्स सब्जेक्ट्स में मैंने उसे तैयारी करवानी शुरू कर दी और यहाँ तक के इम्तहान का वक्त आ गया अब इम्तहान के लिए ये तय हुआ कि वह बेबस थी बेबसी उसके रवैये से ज़ाहिर थी बात करते हुए उसकी आंखों में आंसू आ जाते थे और मैंने कहा अब क्या होगा पेपर देने का तो कहने लगी अल्लाह के बाद आपकी मदद होगी तो मेरा मेरे पेपर भी हो जाएंगे तो मैंने कहा अच्छा फिर ऐसा करो दो बुरखों का इंतज़ाम करो एक मेरे लिए एक अपने लिए और फिर हम दोनों बुरखा उड़ के चलेंगे स्कूल इम्तहानी सेंटर बस मेरे घर के करीब ही था फिर हम इस तरीके से हमने जाना शुरू किया पहले पेपर दूसरा पेपर पहले तो मैं उसका बोर्ड से मैंने उसकी सारी कार्रवाई की फॉर्म वगैरह ला के फिर पेपर के दिन आ गए फिर मैं लेकर गई उसको एक पेपर निकल गया अल्लाह आमी करके दूसरा पेपर निकल गया अल्लाह आमी करके तीसरे पेपर पे उसके वालिद को शुभ हो गया क्या हुआ कि उन्होंने हम दोनों का पीछा किया पेपर तो दे लिया उसने मैं वापस छोड़ के आई उसके घर लेकिन उसके वालिद मेरे घर आ गए उन्होंने दस्तक दी मैं दरवाज़े पर गई चादर ओढ़ के उन्होंने मुझे धमकियाँ दी और कहा कि मैं तुम्हें देख लूँगा और ये और वो काफ़ी खफा थे वो मैंने तहमुल से सुनी उनकी तमाम बातें और फिर वो चले गए धमकियाँ देकर मैं अगली सुबह उस वक्त तो मेरे पास टाइम नहीं था अगली सुबह मैं गई उनके घर मैंने उनसे कहा कि मैं आऊँगी आपके घर आपसे इन पर्सन मुलाकात करने मैं घर गई और मैंने घर वालों को कहा कि कुछ लोग मेरे साथ बड़ा कुंदा था तो आके बैठें और मेरी बात सुने तो फिर उसके वालिद बैठे और मैंने उनसे कहा कि मेरी अपनी दो बेटियां हैं माशा और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ख़ानदानी खातून हूँ दो बच्चे हैं दो बेटियां हैं माशा और सब पढ़ रहे हैं और आप मेहरबानी कीजिए कि अपनी बच्ची को इजाज़त दीजिए कि वो बाकी पेपर भी निकाल ले और ये मेरे लिए अल्लाह ताला के नज़दीक अगर अच्छा अमल होगा तो यकीनन मुझे भी शुरू करेगा और आपकी बेटी को भी शुरू करेगा मैंने तो कुछ और बात बातें कही उनसे इनके के क्यों तो उस लड़की ने तो कहा था कि हमारे यहाँ पढ़ाने का रवाज ही नहीं है तो फिर मैंने उससे उनसे कहा कि आप रवाज डालिए आपके ख़ानदान में लड़कियों की भी तालीम है लड़कों की भी उन्होंने कहा कि फिर हम पढ़ाएंगे तो हमारा बिज़नेस कौन संभालेगा मैंने कहा नहीं तालीम के साथ बिजनेस भी संभाला जा सकता है मैनेज कीजिए हालात को तो बहरहल वो राज़ी हो गए और फिर मैंने उसका जो एक दो पेपर रह गए थे वो भी दिलवाए अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद फिर उसकी शादी का वक्त आ गया इतना इतने बरस गुज़रे कि उसकी शादी का वक्त आ गया ख़ानदान से उसका रिश्ता आया उसने उसके वाले फिर आ गए दरवाज़े पर दरवाज़ा खटखटाया मैं गई कहने लगे देखिए बज्जो वो भी बज्जो कहने लगे बच्चे भी बज्जो कहते थे भाई बहन भाई, भाई भी भज्जो कहते थे तो मैं जग भज्जो हो गई थी कहने लगे देखिए बज्जो मैं इसलिए मना कर रहा था तालीम को ये इतनी शेर हो गई है कि अब ये कह रही मुझे यहाँ शादी नहीं करना है फिर वो अपनी शिकायतें करके चले गए मैंने लड़की से पूछा फिर लड़की आई कहने लगी बच्चों काम भी वाला काम भी मुर्गी वाला नाम भी मुर्गी वाला मैं नहीं कर रही ऐसी जगह शादी मैंने कहा मुर्गी वाला काम को ग़लत थोड़ी है हलाल की रोज़ी कमा रहा है कहने लगी बस मैं नहीं करूँगी मुझे पढ़े लिखे आदमी से शादी करनी है खैर वक्त गुजर गया तकरीबन डेढ़ दो साल लगे इस बीच में मैंने उनके वालिद को समझा दिया कि अभी इसकी उम्र आई है गई नहीं है तो थोड़ा सा आप तसली रखिए अच्छी शादी होगी इसकी इंशाल्लाह फिर क्या हुआ उसकी उसका रिश्ता आया इस बीच में वो पढ़ती रही और फिर उसका रिश्ता आया बड़ा बड़ी अच्छी फैक्ट्री में वो मैनेजर लगा हुआ था लड़का अला तलीम याफ्ता फिर उसकी शादी हुई वो अपने घर गई रची बसी अच्छे तरीके से वक्त गुजर गया है पचहत्तर और अठहत्तर के दरमियान की बात है ये और आप अंदाज़ा लगा लीजिए कितना वक्त गुज़र गया मैं तो अब सत्तर साल से कैनेडा में ही हूँ जब तक मैं वहाँ थी सब लोग फल फूल रहे थे माशाल्लाह उस लड़की ने उस बाह हिम्मत लड़की ने ना सिर्फ खुद पढ़ा बल्कि अपने छोटे बहन भाइयों को भी पढ़ाया ये देखिए उसका उसकी लगन उसका हौसला कि नेक कामों में खुदा किस तरह बरकत देता है वो भी इल्म का काम बस यही मेरी पोस्ट थी इजाज़त चाहती हूँ निकली थी वॉक के लिए आ, देख रहे होंगे आपके बस भी आ के रुकी गाड़ियाँ भी रुक रही हैं शोर भी हो रहा है लेकिन मैंने कहा स्कूल नजर आ गया तो मैं बेचैन हो गया मेरा दिल आज इस वाक़े को बयान करने के लिए इन फिर मिलते हैं खुद मान अल्लाह